अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं डॉक्टर खजूर। मैं खाजूर हूं। रमजान करीब आ रहा है। क्या आपकी तैयारी है? रमजान की बरकतों के लिए तैयार हो जाओ। रमजान सिर्फ भूख नहीं, सब्र और इबादत का नाम। रमजान इबादत, सब्र और रहमत का महीना है। रमजान दिलों की साफाई और अल्लाह की कुर्बत का महीना है।